Hello Amiensss, hope you're all doing great and you are watching HorrorTeller। आज की स्टोरी हमें कराची से अमन ने भेजी। So let's roll into the video। ये आज से कुछ साल पहले का वाक़या है और ये वाक़या मेरे नाना के साथ पेश आया। उन दिनों हम नॉर्थ नाज़िमाबाद में रहते थे, जो कि उस वक्त जंगल हुआ करता था। और उनको स्लीप वॉकिंग की आदत थी। एक दिन कुछ यूँ हुआ कि जब वो अपने बेडरूम में सो रहे थे तो वो अचानक नींद में चलना शुरू हो गए। और चलते चलते जंगल की तरफ पहुंच गए। जब आँख खुली तो हर तरफ सन्नाटा और अजीब सी वीरानी थी। मेरे नाना घबराहट के आलम में वहां से निकले और घर की जाने पड़े। थोड़ा आगे जाकर उन्हें एक औरत मिली जो उन्हें उन्हीं के नाम से पुकार रही थी। He was actually mesmerized। उन्होंने ये सोचा कि रात के इस पहर कोई इंसान तो नहीं हो सकता। फिर वो तेज तेज कदमों से घर के रास्ते पर चलने लगे। कुछ ही कदम आगे चले होंगे कि उन्हें वो नजर आ गई और उसे देखकर वो बिल्कुल साकित हो गए, क्योंकि दिमाग ने काम करना छोड़ दिया था। उसकी खौफनाक आंखें और उल्टे पैर किसी के भी होश उड़ाने के लिए काफ़ी थे। वो बगैर सोचे समझे घर की तरफ भागने लगे। वो बस जल्द अज जल्द घर पहुंचना चाहते थे कि अचानक एक आवाज़ आई, तुम्हें अब मेरे साथ रहना होगा। वो किसी भी तरह घर पहुंचे। उनकी कंडीशन बिल्कुल भी ठीक नहीं थी। अब मेरी नानी जान बताती हैं कि 2 दिन की शदीद अजियत उठाने के बाद तीसरे दिन वो इस दुनिया से चले गए। Because he was kinda possessed। And boom! Hope you guys are liking our videos। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दें। एंड इट इज़ जस्ट टू कीप माई सेल्फ मोटिवेटेड। अगर आप भी अपनी स्टोरीज़ हमारे चैनल पर देखना चाहते हैं तो अपनी स्टोरीज़ हमें दिए गए ईमेल एड्रेस पर ज़रूर भेजें। टिल देन, टेक केयर।